ਮੈਂ ਥੱਲੇ ਸੁੱਟਣ ਵਾਲਿਆਂ ਦੀ ਪਰਵਾਹ ਨਹੀਂ ਕਰਦੀ, ਮੈਂ ਥੱਲੇ ਸੁੱਟਣ ਵਾਲਿਆਂ ਦੀ ਪਰਵਾਹ ਨਹੀਂ ਕਰਦੀ। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਮੇਰਾ ਖੁਦਾ ਮੁਝੇ ਉਠਾਣੇ ਵਾਲਾ ਹੈ, ਮੇਰਾ ਖੁਦਾ ਮੁਝੇ ਰਿਜ਼ਕ ਅਤਾ ਕਰਨੇ ਵਾਲੀ, ਰੱਬ ਕੀ ਜ਼ਾਤ ਹੈ ਔਰ ਰੱਬ ਸਭ ਕੋ ਰਿਜ਼ਕ ਅਤਾ ਫਰਮਾਏ ਔਰ ਸਭ ਕੇ ਕਾਰੋਬਾਰ ਕੇ ਨਏ ਨਏ ਵਸੀਲੇ ਵੋ ਆਪਣੇ ਬੰਦੋ ਕੋ ਦੇਣਾ ਜਾਣਤਾ ਹੈ, ਬਸ ਫਰਕ ਇਤਨਾ ਹੈ ਕਿ ਹਮ ਉਸੇ ਯਾਦ ਤੋ ਕਰੇ, ਦਿਲ ਸੇ ਬੁਲਾਏ ਤੋ ਸਹੀ। ਹਾਂਜੀ ਮੰਮਾ ਜੀ, ਹਾਂਜੀ, ਅਸਲਾਮ ਅਲੈਕਮ ਵੀਵਰਸ, ਕਿਆ ਹਾਲ ਹੈ? ਥੰਬਨੇਲ ਤੋ ਆਪਨੇ ਦੇਖ ਲਿਆ ਹੋਗਾ, ਤੋ ਆਪ ਸਭ ਕੋ ਵੀ ਬਹੁਤ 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 ਜ਼ਿਆਦਾ ਮੁਬਾਰਕ ਹੋ ਔਰ ਅਵੈਸ ਕੋ ਵੀ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀ ਮੁਬਾਰਕ ਹੋ, ਤੋ ਖੁਦਾ ਨੇ ਹਮੇਸ਼ਾ ਸਲਾਮਤ ਰੱਖੇ, ਜਹਾਂ ਰਹੇ ਯੇ ਖੁਸ਼ ਰਹੇ ਆਬਾਦ ਰਹੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਕਹਤੇ ਪੈਦਾ ਕਰਨੇ ਵਾਲੇ ਸੇ ਨਾ ਪਾਲਨੇ ਵਾਲੇ ਕਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੋਤਾ ਹੈ ਜੋ ਫਰਜ਼, ਔਰ ਉਨਕੇ ਹਕੂਕ ਵੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੋਤੇ ਹੈ, ਔਰ ਯਾਨੀ ਕਿ ਮੇਰੇ ਚੈਨਲ ਕੋ ਤਾਂ ਪੈਦਾ ਮੈਨੇ ਕਰ ਲਿਆ ਜੈਸੇ ਕੈਸੇ ਵੀ, ਲੇਕਿਨ ਜੋ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਪਾਲਾ ਹੈ ਨਾ, ਪਾਲਾ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਹੀ ਹੈ, ਮੋਨੀਟਾਈਜ਼ਰ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕਰਵਾਇਆ, ਸੈਲਰੀ ਮੇਰੀ ਇਹ ਲੈ ਕੇ ਆਏ, ਦੇਰ ਆਏ ਦਰੁਸਤ ਆਏ, ਔਰ ਆਪ ਸਭ ਕਾ ਇਹ ਪਿਆਰ ਹੈ, ਆਪ ਸਭ ਕੀ ਇਹ ਬੜਾ ਪਿਆਰ ਹੈ, ਮੈਂ ਕੈਸੇ ਆਪ ਸਭ ਕਾ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਅਦਾ ਕਰੂੰ, ਔਰ ਜੋ ਇਹ ਜੋ ਸੈਲਰੀ ਹੈ ਵੋ ਮੈਂ ਆਪਕੋ ਸ਼ੋ ਕਰਵਾਉਂਗੀ, ਔਰ ਅਵੈਸ ਕੋ ਮੈਨੇ ਪਹਿਲੇ ਵੀ ਫੋਨ ਪੇ ਵੀ ਕਿਹਾ ਹੈ, ਅਭੀ ਵੀ ਕਹਿ ਰਹੀ ਹੂੰ, ਵੋ ਆਏਂਗੇ ਤੋ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਪੇਮੈਂਟ ਸ਼ੋ ਕਰਵਾਉਂਗੀ। ਠੀਕ ਹੈ, ਤੋ ਨੀਚੇ ਜੋ ਚੈਨਲ ਕੇ ਲਿੰਕ ਦਿਆ ਹੋਇਆ ਅਵੈਸ ਲਸ਼ਾਰੀ, ਠੀਕ ਹੈ, ਤੋ ਮੇਰੇ ਪਾਸ ਜੋ ਮੇਲ ਆਈ ਥੀ ਸਾਰੀ ਰਾਤ ਮੁਝੇ ਨੀਂਦ ਨਹੀਂ ਆਈ ਖੁਸ਼ੀ ਸੇ, ਤੋ ਇਹ ਆਪ ਸਭ ਕੋ ਵੀ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਮੁਬਾਰਕ ਹੋ, ਜੋ ਮੇਰਾ ਅਹਿਸਾਸ ਕਰਦੇ ਥੇ, ਮੇਰੇ ਬੱਚੋਂ ਕਾ ਅਹਿਸਾਸ ਕਰਦੇ ਥੇ, ਔਰ ਹਮਾਰੇ ਸਾਥ ਕੰਧੇ ਸੇ ਕੰਧਾ ਮਿਲਾ ਕੇ ਖੜੇ ਹੋਏ, ਇਹ ਜੋ ਹੱਕ ਹੈ ਨਾ, ਇਹ ਮੇਰੇ ਮਾਸੂਮ ਛੋਟੇ ਬੱਚੋਂ ਕਾ ਹੱਕ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀ ਦੇਖੀਆਂ ਤਕਲੀਫੇ ਮੇਰੇ ਸਾਥ ਸਾਥ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਬੜੀ ਤਕਲੀਫੇ ਦੇਖੀਆਂ, ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਦੁੱਖ ਦੇਖੇ, ਲੇਕਿਨ ਇਹ ਜੋ ਕਹਤੇ ਨਾ ਹੀਰੋ, ਔਰ ਹੀਰੋ ਹਮਾਰੇ ਚੈਨਲ ਕਾ ਹੈ ਜੀ ਅਵੈਸ ਲਸ਼ਾਰੀ, ਉਨਕਾ ਲਿੰਕ ਯਹਾਂ ਪੇ ਡਿਸਕ੍ਰਿਪਸ਼ਨ ਮੇਂ ਦਿਆ ਹੁਆ ਹੈ, ਆਪ ਜਾ ਕੇ ਉਨਕੋ ਬਤਾਏ ਕਿ ਏਮਨ ਕੀ ਤਰਫ ਸੇ ਹਮ ਆਏ ਹੈ, ਤੋ ਜੋ ਪੇਮੈਂਟ ਮੇਰੀ ਸ਼ੋਅ ਕਰਵਾਏਂਗੇ ਨਾ, ਤੋ ਵੋ ਉਨ੍ਹੀਂ ਕੇ ਚੈਨਲ ਪੇ ਪੇਮੈਂਟ ਵੀ ਮੇਰੀ ਸ਼ੋਅ ਹੋਗੀ, ਔਰ ਜਲਦੀ ਸੇ ਜਲਦੀ ਆ ਜਾਏ, ਕਿਉਂਕਿ ਵੋ ਮੁਝਸੇ ਕਾਫੀ ਦੂਰ ਰਹਤੇ ਹੈ, ਤਕਰੀਬਨ 10 ਘੰਟੇ ਕਾ ਸਫ਼ਰ ਹੈ, 10 ਘੰਟੇ ਕਾ ਸਫ਼ਰ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਤੈਅ ਕਰਕੇ ਆਏਗਾ, ਜੀ ਭੁੱਖਾ ਨਹੀਂ ਮਾਰਦਾ, ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ, ਸਹੀ ਗੱਡੀਆਂ ਕਾਰਾਂ ਲਈ ਸਹੀ ਅਮੀਰ ਤਰੀਨ ਹੈ, ਮੈਂ ਤਾਂ ਇਸਕੋ ਕਹਿ ਰਹੀ ਹਾਂ ਕਿ ਆਪਣੀ ਗਾੜੀ 'ਤੇ ਆਏ, ਔਰ ਆਉਣਾ ਹੈ ਲਾਜ਼ਮੀ, ਆਏਂਗੇ ਤਾਂ ਮੈਂ ਪੇਮੈਂਟ ਸ਼ੋਅ ਕਰਵਾਉਂਗੀ, ਨਹੀਂ ਆਏਂਗੇ ਤਾਂ ਪੇਮੈਂਟ ਮੈਂ ਸ਼ੋਅ ਨਹੀਂ ਕਰਵਾਉਂਗੀ, ਨਹੀਂ ਬਤਾਉਂਗੀ ਆਪਣੇ ਵੀਵਰਸ ਕੋ, ਆਪ ਜਾ ਕੇ ਬੋਲੇ ਕਿ ਏਮਨ ਆਪਕੋ ਇਨਵਾਈਟ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ, ਤਾਂ ਆਪ ਏਮਨ ਕੇ ਪਾਸ ਆਏ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਨਕੀ ਮਿਠਾਈ ਬਣਤੀ ਹੈ, ਔਰ ਉਨਕੋ ਉਨਕੇ ਸਾਥ ਮੈਨੇ ਆਪਣੇ ਵਲੋਗ ਬਣਾਉਣੇ ਹੈ, ਮੇਰੀ ਇੱਕ ਦਿਲ ਕੀ ਖਾਹਿਸ਼ ਹੈ, ਤੋ ਭਲੇ ਉਨਕਾ ਚੈਨਲ ਕਮ ਚਲਤਾ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਮੇਰੇ ਲਈ ਵੋ ਵੀ 1.25 ਲੱਖ ਹੈ, ਉਨਕਾ ਚੈਨਲ ਮੈਂ ਗਰੋ ਕਰਵਾਉਂਗੀ, ਏਮਨ ਆਫਿਸ਼ੀਅਲ, ਠੀਕ ਹੈ, ਤੋ ਆਪ ਸਭ ਲੋਗੋ ਨੇ ਉਨਕੋ ਵੀ ਪਿਆਰ ਦੇਣਾ ਹੈ, ਔਰ ਮੇਰੇ ਬੱਚੋਂ ਕੋ ਤਾਂ ਪਿਆਰ ਦੇ ਹੀ ਰਹੇ, ਇਹ ਗਿਰ ਜਾਏਗਾ ਸਾਰਾ ਮੋਬਾਈਲ, ਗਿਰ ਜਾਏਗਾ, ਖਾਣਾ ਖਾਓ ਆਰਾਮ ਸੇ, ਕਿਆ ਕਰਦੇ, ਹਾਂ ਯਾਰ ਪੇਮੈਂਟ ਹਮਾਰੀ ਆ ਗਈ ਹੈ, ਹੈ ਤੋ ਹਮ ਸ਼ੋਅ ਕਰਵਾਏਂਗੇ ਆਪਕੋ, ਮੇਲ ਮੁਝੇ ਆ ਗਈ ਹੈ, ਔਰ ਯਾਨੀ ਕਿ ਪੱਕਾ ਮੁਝੇ ਪਤਾ ਚੱਲ ਗਿਆ ਹੈ ਕਿ ਜੋ ਮੇਰੀ ਪੇਮੈਂਟ ਹੈ ਨਾ ਵੋ ਆ ਚੁੱਕੀ ਹੈ, ਸਹੀ ਹੈ, ਅਵੈਸ ਲਸ਼ਾਰੀ ਕੇ ਪਾਸ ਹੈ, ਉਨ ਸੇ ਹਮਨੇ ਲੈਣੇ ਹੈ, ਤੋ ਗਰੀਬੋ ਕੋ ਨਹੀਂ ਦੇਣੇ, ਦੇਣੇ ਨਹੀਂ ਦੇਣੇ, ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਦੇਣੇ, ਦੇਣੇ ਬੇਟਾ, ਸਭਸੇ ਪਹਿਲੇ ਜੋ ਹੱਕ ਹੋਤਾ ਹੈ ਨਾ ਵੋ ਉਨਕਾ ਹੱਕ ਹੋਤਾ ਹੈ, ਜੋ ਹੱਕਦਾਰ ਹੋਤੇ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ, ਹਮੇ ਰੱਬ ਅਬ ਦਿੱਤਾ ਰਹੇਗਾ, ਹਮਾਰੇ ਪਾਸ ਆਤੇ ਹੀ ਰਹੇਂਗੇ, ਲੇਕਿਨ ਮੈਨੇ ਜੋ ਆਪਣੇ ਰੱਬ ਸੇ ਵਾਅਦਾ ਕੀਆ ਥਾ ਵੋ ਵਾਅਦਾ ਖਿਲਾਫੀ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਤੀ, ਤੋ ਦੇਖੇ ਸ਼ੇਗੇ ਬਣਵਾਏਂਗੇ, ਅਵੈਸ ਆਏਗਾ ਤਾਂ ਕੁਛ ਹੋਗਾ ਨਾ, ਆਏਗਾ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਫਿਰ ਕੈਸੇ ਹੋਗਾ, ਠੀਕ ਹੈ, ਤੋ ਯੂਨਸ ਪਰਦੇਸੀ ਕਾ ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਅਦਾ ਕਰਤੀ ਹੂੰ, ਦਿਲ ਸੇ ਔਰ ਦਿਲ ਕੀ ਗਹਿਰਾਈਓ ਸੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਮੇਰੇ ਚੈਨਲ ਕੋ ਚਲਾਨੇ ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਲੋਕੋ ਕਾ ਹਾਥ ਹੈ, ਜੈਸੇ ਅਵੈਸ ਲਸ਼ਾਰੀ, ਯੂਨਸ ਲਸ਼ਾਰੀ ਨੇ ਭੇਜਾ ਅਵੈਸ ਲਸ਼ਾਰੀ ਕੇ ਪਾਸ, ਠੀਕ ਹੈ, ਨੰਬਰ ਵਗੈਰਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ, ਹਾਂਜੀ, ਰੋਟੀ ਖਾਣੀ ਤਾਂ ਬਹੁਤ, ਰੋਟੀ ਲੈ ਕੇ ਆ ਇੱਧਰ, ਮੁਝੇ ਨੀਂਦ ਆ ਰਹੀ ਹੈ, ਮੈਂ ਸੁਬਹ ਸੇ ਉੱਠੀ ਹੋਈ ਹੂੰ, ਤੋ ਮੈਨੇ ਸੋਚਿਆ ਅੱਜ ਸਭਸੇ ਪਹਿਲੇ ਮੈਂ ਆ ਕੇ ਤੋ ਆਪਣੇ ਵਿਵਰਸ ਕੋ ਗੁੱਡ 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 ਨਿਊਜ਼ ਦਊਂਗੀ,
ठीक है। तो भाई जितने भी मेहनतें कर रहे हैं अपने अपने चैनल पे, खुदा उनको बहाल करे, उनको तरक्की खुशखबरी, तरक्कियां आए उनकी लाइफ में, उनका लाइफ स्टाइल चेंज हो। खुशखबरी कह रहे खुशखबरी। अच्छा जी, तो ये जो मैंने लिपस्टिक का कलर लगाया हुआ ना, ये मेरा फेवरेट कलर है। ये मैं सब कुछ भूल जाती हूँ, बस लिपस्टिक लगाना नहीं बोलती। आपने देखा कि मैंने कितनी तकलीफ़ों का सामना किया, बहुत सारे दुख से। अभी आके हमारी लाइफ में थोड़ी सी चेंजिंग आएगी, वो चेंजिंग ये आएगी कि अभी मैं अपने बच्चों के साथ रहूँगी। काफ़ी ज़्यादा गर्मी है, गर्मी की वजह से मैं जो काम है ना करूँगी तो सही, लेकिन कम करूँगी। ज़्यादा मेरा जो ना ज़्यादा जो रुझान है ना मेरा, वो मेरा है पार्लर बनाने की तरफ, कि मैं अपना एक छोटा सा सलून बना लूँ जहाँ से मेरे रिजक रोज़ी का जरिया। चैनल तो है ही सही है, लेकिन वो भी वहाँ से भी मैं अपना रिजक रोज़ी चलाती रहूँ। और जितने लोग कह रहे थे कि गोपाल की वजह से इसकी पेमेंट नहीं आएगी, गोपाल ने चैनल को कुछ कर दिया, ऐसा कुछ भी नहीं होता। ऐसा होना हो तो इतने इतने यूट्यूब पर बड़े बड़े लोगों से इतने पंगे ले लेते हैं, तो उनके चैनल तो फिर रहे ना। ठीक है, तो गोपाल भाई कहते हैं हाँ ये मेरे कदमों में ही गिरेगी, पेमेंट जब आएगी ना, नहीं आएगी तो पेमेंट आने आने तक ये मेरे कदमों में गिरेगी। तो खुदा किसी को किसी का मोहताज ना करे। खुदा ने अगर रिजक लिखा है ना, तो वो पत्थरों से भी अनाज पैदा कर देता है इंसान के लिए, पत्थरों से भी वो अपने बंदों के लिए रिजक के दरवाजे खोल देता है। ठीक है, मेरी नीयत साफ थी, तो मेरी नीयत के साथ साथ मुझे मुरादें मिल गई हैं। और जितने लोगों ने मुझे मुबारकबाद दी थी पिन आने पे, उससे ज़्यादा लोग अभी सैलरी आने पे मुझे मुबारकबाद दें। आपको पता है आपकी बहन ने कितनी तकलीफ़ों का सामना किया है, और इतनी मेहनतें मशक्कतें करके तकरीबन 8 माह के बाद मेरी ये सैलरी, 8-9 माह के बाद ये मेरी सैलरी आई है। यूट्यूब इतनी आसानी से पेमेंट नहीं दे देता। मैंने 3 बार अप्लाई किया, 1 माह के बाद, 1 माह के बाद, 1 माह, 3 माह तो हो गए, 1 माह हम वैसे भूल गए अप्लाई करना, 4 माह तो वो चले गए। फिर उसके बाद हमने शिनाख्ती कार्ड के ज़रिए हमने ये मतलब कि सारा कुछ किया है। तो आप लोगों की दुआओं से, आप लोगों के प्यार से, जितने लोगों को इंतज़ार था ना कि यमन की सैलरी कब आएगी, तो उन सब लोगों को मैं कहती हूँ कि आप सबको मुबारक हो। आप सबकी जो आस थी, वो जो उम्मीद थी, वो ना उम्मीदी नहीं हुई। आप सबकी दुआओं से मेरी सैलरी आ चुकी है, और सैलरी कितनी आई है ये अवैस आएगा तो मैं बताऊंगी, और उम्मीद करती हूँ कि वो जल्द से जल्द आएंगे। क्योंकि वैसे भी वो मेरे साथ ना मरी का प्रोग्राम बना रहे थे, कह रहे थे बच्चों को भी ले लो, तो वाह वाह वाह, ये तो मेरी मौसम ही है, ले वाह। हाँ जी, तो मेरी कज़ने वगैरह वो भी कह रहे थे हमने जाना है, तो मरी का तो बाद में सोचेंगे क्या करना है क्या नहीं करना। अभी मैंने बहुत सारे काम करने, जो जो मेरा फ़र्ज़ है अदा, जो जो मैंने अपने रब से वादे किए हैं, वो वादे अभी मैंने पूरे करने, उसके बाद फिर मैंने कहीं और सोचना है। क्या कर रहे हो मलिका? मैं देख रही हूँ कैसी लगती है। इधर आके बैठो ना, फिर आराम से बैठ जाओ। सारे हम अपने जो मेरे सर पे जो कर्जा है वो सबसे पहले मैं उतारूंगी। जिन जिन को मैंने वादा दिया हुआ था कि भाई इस तारीख को, इस महीने में आपको दे दूंगी, जब मेरी पिन आई थी तो मैंने सबको यही कहा था कि मेरे यूट्यूब की पेमेंट आएगी तो मैं आपको दे दूंगी। तो अभी सबसे पहले 1 रुपया भी मेरे पास नहीं बच रहा, सारे पूरे हो रहे हैं। चलो, तो आज का व्लॉग मेरा यहीं तक था। अपना बहुत सारा ख्याल रखना, और दुआओं में अपनी एमन ऑफिशियल को याद रखना, और जहाँ पे मेरे मतलब के पर्स में 1,000-1,500 इतना आता था ना, 1,500-2,000 इतना, तो मैं इतनी खुशी मनाती थी। और आज आपको मैं थोड़ा सा दिखाती हूँ, थोड़ा सा आपको दिखाती हूँ, ताकि आपको थोड़ा सा ना पता चल जाए कि हाँ भाई वाकई इसकी सैलरी आ गई है। तो इतने पैसे कभी भी मेरे पास नहीं ठहरे थे। इन पैसों की बड़ी अहमियत है, बड़ी कदर है, और ये वक्त आने पे पता चलता है कि कौन किसके लिए कितना ख़ास होता है। चला बोले नहीं। तो मेरे लिए ये पैसे बहुत ख़ास हैं, ये आप सबका प्यार है, आप सबकी मोहब्बत है, और ये तो बस थोड़े सी ना। नहीं, शवारमा लेके इसका खाना है मुझे। छोटी छोटी देख ले, छोटी छोटी इनकी ख्वाहिशें। हाँ जी, शवारमा पेंसिल। तो इतने पैसे कभी भी मेरे पर्स में नहीं ठहरे थे, लेकिन आप लोगों के सामने 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13,
इतना तद्दा है व्यूअर्स माशाल्लाह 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 बोल रहे हैं, ठीक है। तो ये तो बस मैंने वैसे थोड़े से निकलवाए अपनी ज़रूरत के लिए, तो बाकी जो पेमेंट है वो अवैस आएगा तो आप लोगों के साथ शेयर करेंगे। हाँ जी, खाना भी हम बांटेंगे और बहुत सारी नहीं मिठाई नहीं, सिर्फ खाने का मैंने वादा किया था कि मैं गरीबों में खाना बांटूंगी तो वो हम बांटेंगे, अवैस आएगा तो फिर हम बांटेंगे। तो आप सब ने अवैस लशारी के चैनल को देखना है, और किसी का चैनल अगर ग्रो नहीं करता तो वो भी अवैस के साथ रابطے में आए। नहीं, जिन्होंने न्यू चैनल बनवाने वो भी अवैस के पास, ये बंदा बहुत मुखलस है, इतना मुखलस है ना कि मैं बस आप देख ही रहे हैं, आपके सामने ही है। तो सुबह सुबह मुझे गुड न्यूज़ मिली है तो सुबह सुबह ही मैंने अपनी वीडियो बना ली है। और जो लोग कहते हैं ना कि ये हमारे तहत चले, ये हमारे मोहताज रहे, तो रब किसी को किसी का मोहताज नहीं रहने देता। वो तो आज ही आ गई। हाँ जी, तो व्यूअर्स आपका जो दिल है ना, दिल बाग बाग, दिल खुश खुश हो जाएगा, ठीक है, मेरी पेमर देख के। और जितने लोग मेरे मुखालिफ हैं उनके लिए ये सबक है, जिन लोगों ने मुझे आधे रास्ते में छोड़ा कि मेरा मोनिटाइजर नहीं करवा के देते थे, मेरी पेमेंट के बारे में मुझे कुछ भी चैनल का नहीं पता था कुछ भी, लेकिन जिनके वो दोस्त अच्छे हो ना तो उनको आगे का रास्ता खुद ही नज़र आ जाता है, और अगर दोस्त गद्दार होगा ना तो वो चलने से पहले गर्क हो जाएगा, ठीक है। दोस्त अच्छे होने चाहिए, उम्मीद किया करें कि जिनके बातों से तो हर कोई नस्ली लगता है, पता चलता है जब वास्ता पड़ता है, ठीक है। अम्मा जी, हाँ जी, हम वास्ता पड़ जाएंगे तब भी वीडियो बनाएंगे ना, हम अपने वीडियो बनाना कभी नहीं छोड़ेंगे ना। नहीं छोड़ेंगे, हमारा चैनल लोग देखते हैं, लोग हमें पसंद करते हैं, लोग तुम्हें पसंद करते हैं। तो आज मैं मिलिया का करूँगी मेकअप, मिलिया वो लेके आओ जरा अपनी फ्रॉक लेके आओ। बोलती मैंने न्यू फ्रॉक लेना है तो इसको मैंने एक फ्रॉक लेके दिया है, लेके आओ ना, 5 मिनट के लिए ये पहना था सिर्फ, कल मेरा व्लॉग नहीं ना बना, तो व्यूअर्स व्लॉग मेरा इसी वजह से नहीं बनता, जब कोई फंक्शन वगैरह आता है ना तो वहाँ पे मैं वीडियो नहीं बना सकती। इधर लाओ ना, है पट्टी उसके साथ ही है पट्टी का। तो ये जी मेरी बेटी की फ्रॉक है, ये मैक्सी की तरह मैक्सी है। ओ, तो ठीक है व्यूअर्स, आप अपना बहुत सारा ख्याल रखना, दुआओं में याद रखना। अल्लाह हाफिज, अल्लाह हाफिज, अल्लाह हाफिज, अल्लाह हाफिज, अल्लाह हाफिज।